फिल्म मेकर्स किसी भी मूवीज को रियलिस्टिक फील करवाने के लिए उसमें साउंड का यूज करते हैं, जिसको हम सब ऑडियंस आमतौर पर नोटिस नहीं करते और इस टाइप के साउंड को कहते हैं फोली साउंड। फोली साउंड वो साउंड होते हैं जिसको फिल्म के शूटिंग के बाद स्टूडियो में मैन्युअली रिकॉर्ड किया जाता है ताकि सीन और भी ज्यादा रियलिस्टिक लगे। एग्जाम्पल के लिए घोड़े के चलने की आवाज, डोर क्लोज करने का आवाज और इंसान के चलने का आवाज। और फोले साउंड को रिकॉर्ड करने के लिए फोले आर्टिस्ट मूवी के सीन को देखते हैं और देखते देखते ही उसी के हिसाब से साउंड को रिकॉर्ड करते हैं।